आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम नितिन चौहान है। दो पंक्तियों से शुरुआत करना चाहता हूँ कि जब आंसू के खामोश समंदर को कुछ अपने पानी समझेंगे, तब तेरे दर्द भरे किस्से को लोग कहानी समझेंगे। और एक मुक्तक सुनिएगा, नई मुक्तक की, उस ओर की खामोशी में इस ओर सदा आती है, उस ओर की खामोशी में इस ओर सदा आती है, जैसे जमी से आसमान तक रोज दुआ जाती है, जैसे जमी से आसमान तक रोज दुआ जाती है, जी करता वीराने में दम घोट दूं सारी सांसों का, जी करता वीराने में दम घोट दूं सारी सांसों का, कब्र दरख्तों से लेकिन हर बार हवा आती है, कब्र दरख्तों से लेकिन हर बार हवा आती है। भाई बाशु पांडे की एक गजल है, उनकी बोल मोहब्बत जिंदाबाद, उसी का इस्तेमाल करते हुए मैंने कुछ शेर कहे हैं, वो सुनिएगा। कि इससे पहले दुनिया तुझको गुमनामी में शामिल कर दे, इससे पहले दुनिया तुझको गुमनामी में शामिल कर दे, भीड़ में पहले हाथ उठाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, भीड़ में पहले हाथ उठाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, और इससे पहले तूफानों से पतवारों को खतरा हो, इससे पहले तूफानों से पतवारों को खतरा हो, तू पानी में आग लगाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, तू पानी में आग लगाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, और इससे पहले इश्क के दुश्मन तुझको बुजदिल कायर बोलें, इससे पहले इश्क के दुश्मन तुझको बुजदिल कायर बोलें, तू सीने पर गोली खाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, तू सीने पर गोली खाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, और इससे पहले कोलाहल में खामोशी का दौर शुरू हो, इससे पहले कोलाहल में खामोशी का दौर शुरू हो, तू सन्नाटों से आँख मिलाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, तू सन्नाटों से आँख मिलाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, और इससे पहले इश्क परिंदे राख समझ कर मसले जाएं, इससे पहले इश्क परिंदे राख समझ कर मसले जाएं, तू तिनके को औजार बनाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, तू तिनके को औजार बनाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, और इश्क की चीखों से ये सारा, आखिरी शेर है कि इश्क की चीखों से ये सारा धरती अंबर डोल उठे, इश्क की चीखों से ये सारा धरती अंबर डोल उठे, इतना हाहाकार मचाकर बोल मोहब्बत जिंदाबाद, इतना हाहाकार बोल मोहब्बत जिंदाबाद। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अगर आपको पोएट्री पसंद आई हो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, शुक्रिया आपके लिए।